फ्रेंड्स, आप सभी का ना एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500% कैसे बढ़ाइएगा, कैसे इंक्रीज कीजिएगा। जी हाँ गाइस, अगर आपके मोबाइल की आवाज़ बहुत ही कम हो गया है, यहाँ पे ना आपको ऐसा लगता है कि अब हम अपने फ़ोन में नया स्पीकर डलवाएं, तो आप इस वीडियो को बारीकी से और लास्ट तक देख लीजिए। इस वीडियो को देखने के बाद नहीं आपको ज़िंदगी में कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ेगा और नहीं नया स्पीकर डलवाने की ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा खुफिया ट्रिक बताऊँगा जिससे ना दोस्तों आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500% तक बढ़ा सकते हैं और आपका आवाज़ ना यहाँ से भी बढ़ जाएगा। साथ दोस्तों, जब भी कॉल पे किसी से बात करते तो यहाँ का भी आवाज़ बढ़ जाएगा 500%। तो अब चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस ट्रिक के बारे में सीख लेते हैं। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लेना है। ठीक है, सबसे पहले आप अपने मोबाइल की सेटिंग की मदद से अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाइए। ठीक है, तो आप नीचे की ओर स्लाइड कीजिएगा, नीचे की ओर स्लाइड कीजिएगा, यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम रहता है साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, हो सकता है आपके मोबाइल में साउंड नाम का ही सेटिंग मिले। साउंड नाम के सेटिंग पे आप क्लिक कीजिएगा। ये सेटिंग सभी के फ़ोन में दिया हुआ रहता है। आप नीचे की ओर स्लाइड कीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। जब इस पर क्लिक कीजिएगा ना तो यहाँ पे लिखा हुआ है एडेप्ट साउंड, आप इस पर क्लिक कीजिएगा, इसको ऑन कीजिएगा। ऑन करने के बाद दोस्तों इस पर क्लिक कीजिएगा। देन यहाँ पे आपको साल बाई साल का आवाज़ दिया हुआ है। जैसे आप 30 साल का है तो 30 साल लिखा हुआ है, 60 साल के हैं यानी जितना उम्र ज़्यादा होता है उतना कम आवाज़ सुनाई देता है। इसी कारण से मोबाइल यहाँ पे एक ऐसा ट्रिक दिया हुआ है कि अगर आपका उम्र ज़्यादा हो गया है, आपको मोबाइल की आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है, तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्या कीजिएगा, 60 ईयर ओल्ड पर डाल दीजिएगा। इससे क्या होगा कि अब आपका मोबाइल का आवाज़ जो आएगा वो यहाँ पे ना 60 साल के व्यक्ति जो सुनता है कम आवाज़ सुनाई देता रहता है, तो ज़्यादा आवाज़ हो जाता है, इसलिए ये दिया हुआ है। तो आप इस सेटिंग को ऑन कर लीजिएगा। देन ये यहाँ पे एक सेटिंग है डेप्थ साउंड 4, आप इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ना मीडिया एंड कॉल दोनों पे क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि अब आपके मोबाइल से जो बात कीजिएगा तो यहाँ से भी आवाज़ अच्छा आएगा और यहाँ से भी आवाज़ अच्छा आएगा, यानी दोनों तरफ से आवाज़ बढ़ जाएगा। ठीक है, तो ये ट्रिक था। अब हम बैक कर देते हैं। इस सेटिंग को करने के बाद बैक कर दीजिए। अब आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में वो सेटिंग नहीं दिया हुआ है और आप अपने आवाज़ को 500% तक बढ़ाना चाहते हैं, तो अब आपको अपने मोबाइल से प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। एक ऐप है जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर, इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना होगा। ये ऐप रियल में दोस्तों काम करता है, सच में दोस्तों ये वर्क करता है। तो आप इसको ओपन कीजिएगा, आप इस साउंड को बढ़ा लीजिएगा। बढ़ाने के बाद दोस्तों अब 500% तक बढ़ाना है ना, तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे बहुत सारा सेटिंग मिलेगा। आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे इस सेटिंग के अंदर में, इस सेटिंग के अंदर में जाइएगा तो यहाँ पे लिखा हुआ है ये सेटिंग तीसरे नंबर पर, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500% तक बढ़ा सकते हैं। अभी 60 है, 70 जा सकता है, 80, 90, 100 तक जा सकता है। तो आप अपने आवाज़ को यहाँ पे बढ़ाने के लिए कोई गाना प्ले कर दीजिएगा, कोई वीडियो उस जैसे देखिए कितना आवाज़ हुआ, एक मैसेज आया है तो लग रहा है कि कान फाड़ दे रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने मोबाइल की आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि एक वीडियो लाइक करने से दोस्तों हम लोगों का बहुत मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कॉमेंट में जरूर बताइएगा कि आपके मोबाइल की आवाज़ बढ़ा है या नहीं बढ़ा है।